शाळेमध्ये भरपूर राजकारण झालं विजेत्या झाली जे झालं असेल त्याच्यात आपण नाही आजपासून कामाला सुरुवात करतो हा महानगरपालिकेचा सेंट्रल एजन्सीचा फंड आहे आणि अजून आपण इलेक्शन आधी पास झाला होता पण आपण चालू केलं नव्हतं कादविधा लागली होती नमस्कार मी अतुल जैन आपल्याला आपली बातमी आपल्या सर्वांचं हार्दिक स्वागत करतो आज आपण आहोत अंधेरी पूर्वमधील नागरदास रोड राधाकृष्ण म्युन्सिपल शाळा या ठिकाणी आपण काही दिवसांपूर्वी आपण ही बातमी केली होती ज्या ठिकाणी या शाळेमध्ये अनेक वर्ग आहेत त्याचे स्लॅब्स जे आहेत ते जा कोसळणार आलेले आहेत आणि अशा पद्धतीने बाहेरून इतकी सुंदर दिसणारी शाळा ही आतून जे वर्ग आहेत हे अत्यंत खिळखिळ झालेत आणि अशा पद्धतीने जे स्लॅब जर कोसळले तर मुलांच्या जीवाला सुद्धा मोठा धोका असल्याकारणाने आता या ठिकाणी सन्मान्य आमदारशी मुर्जी पडतो का यांच्या फंडातून या ठिकाणी जे स्लॅब्स आहेत ते त्याचं या त्या ठिकाणी काम करण्यात येणार आहे त्याचं आज या ठिकाणी नाळं म्हणून शुभारंभ करण्यासाठी सन्मान्य आमदार तशाच स्थानिक नगरसेविका दिशा सुनील यादव थोड्याच वेळा त्या ठिकाणी उपस्थित होत आहेत यहाँ पर अपने अंधेरी पूर्व के लोकप्रिय और कार्य सम्राट विधायक मूर्ति पटेल जी काका और दिशा बिटिया जब मैं इस प्रांगण में आया तो बता रहा था कि बेटा मैं और तुम्हारे पापा इसी विद्यालय में उन्नीस में कोने के स्कूल में दूसरी में पढ़ा करते थे अभी प्रकाश जी ने बताया कि मैं भी इसी में पढ़ा हूँ काफी लोग इस विद्यालय में पढ़े हैं और कोई कह रहा था कि इस विद्यालय में पढ़ने वाला कोई आगे नहीं गया कोई टोन मार रहा था तो मैं बता दूँ कि इस विद्यालय में पढ़ने वाले की लड़की नगर सेविका बनी और खुद पढ़ने वाला भी नगर सेवक बन गया है <laughs> दो साल हो। पिछले वर्षों में कुछ एक मंडल आता था यहाँ पर कि स्कूल के स्लैब गिर रहे हैं स्कूल की अवस्था ठीक नहीं है उस समय भी मेरी चर्चा काका से हुई थी काका उस समय आमदार नहीं थे लेकिन जब आमदार नहीं थे तो भी आमदार से ज़्यादा काम करते थे और आज अपने उस आश्वासन को और अपने दायित्व को पूरा करके आज यहाँ पे रिपेयरिंग का नारियल तोड़ा जा रहा है पूरी तरह से विद्यालय का नूतनीकरण होगा और पूरा विद्यालय पुनः एक नए विद्यालय के रूप में यहाँ पर स्थापित होगा और जो तमाम गुंदौली कर और परिसर के बच्चे जब पढ़ने आएंगे तो लगेगा उनके अंदर एक कॉन्फिडेंस आएगा कि हम किसी विद्यालय में पढ़ रहे हैं एक एटमॉस्फियर बनता है विद्यालय का उसकी रूपरेखा और उसकी कार्यशैली को देख करके मैं आप सभी की तरफ से और खुद मुंदौली कर होने के नाते इस क्षेत्र की पहले नगर सेविका रही संध्या भाभी को दिशा बिटिया को और यहाँ के लोकप्रिय अमदार मुर्जी पटेल जी को आप सब की तरह से, तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ धन्यवाद दिशाला आपण सर्वांनी नगरसेवक म्हणून निवडून दिल्याबद्दल मनापासून हा शाळेमध्ये भरपूर राजकारण झालं विजेतं झाली जे झालं असेल त्याच्यात आपण नाही आजपासून कामाला सुरुवात करतो हा महानगरपालिकेचा सेंट्रल एजन्सीचा फंड आहे आणि आधी आपण इलेक्शन आधी पास झाला होता पण आपण चालू केलं नव्हतं का अद्या ला लागली होती

ग्रौंड मुंबई महानगरपालिका पूर्व विभाग या विभागातील नागदास रोड या ठिकाणीच्या राधाकृष्ण म्युनिसिपल शाळेजवळ आहोत या ठिकाणी सन्मान्य आमदार साहेब आणि त्याचसोबत सन्मान्य नगरसेविका दिशा सुनील यादवजी उपस्थित आहेत सर काय सांगाल ज्या पद्धतीने आज या ठिकाणी शाळेचा नूतनीकरणासाठी फंड पास झालेला आहे आणि आज या ठिकाणी नारळ फोडण्याचा प्रक्रिया पार पडलेली आहे शाळाची अत्यंत वाईट परिस्थिती होती म्हणून मी महानगरपालिकेकडे पाठपुरावा नगरसेविका आणि मी आमदार म्हणून आम्ही दोघांनी केला आणि जवळजवळ साडेतीन कोटी फंड हा शाळेत पास करून आणलेला आहे आता हा शाळेच्या काय आतून पूर्ण शाळा नवीन बाहेरून पॅसेज वगैरे सगळं काम शाळेच्या उद्यापासून सुरू कशा पद्धतीने या ठिकाणी देखभाल करून हे काम पूर्ण केलं जाईल बघा आधी काय झालं ते तर मी जात नाही पण आम्ही काय करू शकतो हे लोकांसमोर आम्ही ठेवण्याचा प्रयत्न थँक्यू सर धन्यवाद विभाग ने साढ़े तीन करोड़ रुपये का निधि इस स्कूल को दिया है और कल से इस काम की शुरुआत होगी और पूरा टेक्चर नए के जैसा ही बनेगा अंदर के सब क्लासरूम हो या बाहर का जो मकान है वो ऐसे एरिया सभी अच्छे से बना के बच्चे अच्छी पढ़ाई कर सकें इस दिशा में हम लोग हम लोग एकदम ट्रांसफर काम करते हैं तीन करोड़ फोर्टी सेवन लाख का फंड यहाँ पे आया है हम मीडिया को भी इसकी एक कॉपी वर्क ऑडर दे देंगे और उसके ऊपर पूरी निगरानी हमारी भी रह गई कॉन्ट्रैक्टर से हमने बात किया है कि अच्छा काम स्कूल का होना चाहिए और कॉन्ट्रैक्टर से भी हमें राइटिंग में भी ले गए इतने साल की गारंटी होगी फंड पास हुए छः सात महीना नहीं हुआ करीबन तीन महीना हुआ इसके बाद मुंबई महानगर पालिका का चुनाव था तो आचार संहिता लगने के वजह से ये काम थोड़ा विलंब हुआ है लेकिन कल से काम की शुरुआत होगी अब आचार संहिता खत्म हो चुकी है इसके लिए काम तो सर तीन चार वर्ष पहले ही इस, इसकी रिपेयरिंग हुई थी और फिर भी ऐसी जर्जर अवस्था में आ गया है तो इसके में कुछ ना कुछ भ्रष्टाचार तो जरूर हुआ है ये रिपेयरिंग वर्क में तो उस पर भी कुछ जाँच वगैरह बिठाई जाएगी ये देखो आगे क्या हुआ तभी हम विधायक नहीं थे भी हम थ्री करोड़ फोर्टी सेवन लाख का फंड पास करवाया है मैं आपको बता कि मीडिया को हम वर्कआउट की कॉपी देंगे और हम जो काम करते हैं ट्रांसफर करते हैं इसमें कोई भ्रष्टाचार होता नहीं है आपके सामने ही काम होगा कॉन्ट्रैक्टर को भी बताया गया है कि हमारे यहाँ से कोई आपको तकलीफ नहीं होगी और अच्छे से काम पूरा फंड यहाँ पर यूज होना चाहिए उसका फायदा अंधेरी के बच्चों को होना चाहिए Obrigado.